बताओ लेफ्ट या राइट? राइट वाला ही दो, क्योंकि तुम्हारा आवाज सुनने में बहुत अच्छा लगा। अरे ये कैसा ड्रेस है? पहन कर डांस करना है। चलो अब तुम बताओ लेफ्ट या राइट? मुझे लेफ्ट वाला नहीं बल्कि राइट वाला चाहिए। अरे यार ये कैसा ड्रेस है, इसे मैं कैसे पहनूं? जैसे पहनना है वैसे पहनो। चलो चलो जाओ जाओ। मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए। अब तुम बताओ बबलू बच्चन लेफ्ट या राइट? मुझे लेफ्ट वाला दो, क्योंकि तुम्हारा आवाज बहुत प्यारा है। अच्छा, ये लो मेरा प्यारा सा तोहफा और इसे पहनकर डांस करो। अरे यार इसे पहनकर मैं क्या डांस करूंगा? Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. हट साला, पूरा इज्जत का वाट लग गया। वैसे आपको कौन सा गाना पसंद आया? कमेंट